अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आप अपने भाइयों की खिदमत में हाज़िर हुआ नई वीडियो के साथ। और मैं आजकल देख रहा हूँ कि हर बंदा जो है ना नज़ला ज़ुकाम का मरीज़ है और हर बंदे को बुखार की कैफियत है, जिस्म में दर्द है, आँखों से पानी निकल रहा है, सर में दर्द है, ठीक है, जिस्म दर्द कर रहा है और सीने पे रेशा वगैरह है और आँखों से पानी, नाक से पानी निकल रहा है। तो इसके लिए एक ज़बरदस्त कावा है और ये कावा ऐसी जादुई कावा है कि इधर कावा पका कर आपने पीना है तो उधर अल्लाह ताला ने आपको शिफा दे दी। वो मेरे दोस्त जो थोड़ा सा काम करते हैं और कभी के साथ बुखार चलना शुरू कर हो जाता है उन्हें, तो उनके लिए भी ये ज़बरदस्त है। और वो मेरी बहनें माएँ जो बुढ़ापे की हालत में हैं और ज़्यादा देर बैठने से या ज़्यादा देर लेटने से घबराहट बेचैनी से होनी शुरू हो जाती है उन्हें, और या नज़ला ज़ुकाम हो जाता है। अच्छा, नज़ले की इसमें कोई भी कंडीशन हो, चाहे वो असाबी है, ठीक है, या पतला पानी की तरह आ रहा है या गाढ़ा आ रहा है, यानी कि ये मौसमी नज़ल है, नज़ला ज़ुकाम। जब मौसम चेंज हो रहा हो, बाहर से अंदर आ रहा हो या अंदर से मौसम बाहर जा रहा हो, यानी कि अब सर्दियाँ आ रही हैं, तो कोशिश आपने ये करनी है कि एसी पंखे के नीचे नहीं बैठना, ठंडा पानी नहीं पीना। और जब यानी कि गर्मियाँ स्टार्ट हो जाएंगी तो उस वक्त भी मौसम अंदर बाहर होता है, तो उस वक्त भी आपने ये कोशिश करनी है कि ठंडा पानी और इस चीज़ से आपने परहेज़ करना है। अब मौसम यानी कि चेंज हो रहा है और सर्दी आ रही है, एसी बंद हो रहे हैं, पंखे बंद हो रहे हैं, लेकिन लोग छोड़ नहीं रहे। तो उसके लिए मैं आपको ज़बरदस्त बता रहा हूँ कि काफ़ी लोगों का मजमा यानी कि डॉक्टरों पे, हकीमों पे और हॉस्पिटलों में लगा हुआ है। हर बंदे को यही शिकायत है, बुखार हो गया, नज़ला ज़ुकाम हो गया, जिस्म में दर्द है, सीने में रेशा जमा हुआ है, ठीक है, सर में यानी कि रेशा का जमाव है, यानी कि पानी की तरह नज़ला आ रहा है, आंखों से आ रहा है पानी, नाक से पानी आ रहा है। तो तमाम चीज़ों के लिए ज़बरदस्त ये कावा है। आपने क्या करना है, 2 गिलास पानी लेने और थोड़ी सी आपने 2 चुटकी ज़ोफ़ा डालना है, 2 चुटकी आपने साता डालना है, 2 चुटकी आपने अस्तोखदूस डालनी है और 2 चुटकी आपने बनफशा डालना है। ये 4 चीज़ें ये कावे के लिए। 2 गिलास पानी में ये कावा बना लें, अच्छी तरह पका लें। पकाने के बाद शहद डालना है, गुड़ डालना है, शक्कर डालनी है और कोई चीज़ नहीं डालनी। अच्छा, इसके साथ एक और मसला है, अगर आपको नज़ला ज़ुकाम जिसमें दर्द वगैरह है और साथ बुखार है तो फिर आपने काली पत्ती की छोटी चम्मच, आधी चम्मच इसमें डाल देनी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से आप ये कावा इधर पिएंगे, इधर ख़त्म होगा तो इंशाअल्लाह ताला 1 घंटे के बाद आपकी तबीयत बिल्कुल बेहतर हो जाएगी। तो आप ये इंशाअल्लाह ये कावा पिए, ये मौसमी यानी कि घर में आप हर फर्द को पिलाएं। हर घर के फर्द के लिए ज़बरदस्त कावा है, चाहे वो बुज़ुर्ग हैं, चाहे छोटे हैं, चाहे बच्चे हैं। और जो बिल्कुल बच्चे हैं जो यानी कि उनको कावा यानी कि शहद डाल के दे दें, आप उसमें फीडर में दे दें, लेकिन पिलाएं ज़रूर ताकि बच्चे इस वबाई बीमारी से बचे रहें। तो वो मेरे दोस्त जो ये वीडियो देख रहे हैं इस पर अमल करें, फौरी अमल शुरू कर दें इंशाअल्लाह ताला। तो आप यानी कि देखेंगे कि अगर सुबह आपने पिए तो रात तक अल्लाह के हुक्म से आप ठीक हो जाएंगे। मैंने काफ़ी लोगों को दिया, काफ़ी दोस्तों को दिया, अल्हम्दुलिल्लाह किसी की ये शिकायत नहीं है कि मैं ठीक नहीं हूँ। तो आप इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह अल्लाह करीम आपको शफा अता फरमाएगा। और मुझे अपनी दुआ में आप याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।